हेलो दोस्तों, कैसे आप सारे लोग। आई होप आप सारे लोग अच्छे होंगे। तो स्वागत है आज आपका एक नए फ्रेश ब्लॉग में। आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि हेलमेट में आप अपने विंड को कैसे कम कर सकते हैं जब भी आप मोटो ब्लॉग यानी करते हैं, जब भी आप इनकी ब्लॉग बनाते हैं। ऑन द वे आपकी जब हेलमेट में जो वॉइस है जितना ज़्यादा आता है तो फिर आपकी जो आवाज़ है जब भी आपका इनकी जब वीडियो एडिट होने के बाद बहुत अच्छा सुनाई देता है। लेकिन अगर वही आवाज़ में अगर सबसे ज़्यादा अगर विंड सुनाई देगा तो विंड का जो ब्लास्ट है जब जिससे कि वॉइस थोड़ा मतलब ख़राब हो जाती है, एनोइंग इसमें आवाज़ उसमें आने लगती है, तो उसको कैसे उसको रोका जाए, आज हम उस पर इनकी बात करेंगे। तो मैंने एक प्रोडक्ट मंगाया हुआ था अमेज़ॉन से ऑनलाइन, जिसका नाम है डेड कैट। तो डेड कैट मैंने ये मंगाया हुआ था अमेज़ॉन से। मैं इसमें आपको ये निकाल के आपको मैं दिखाता हूँ कि ये होता किस तरीके से है। क्योंकि अभी मैंने ये डेड कैट मैंने यूज़ किया तो मेरा जो विंड का जो इनकी प्रॉब्लम था वो बहुत हद तक यानी कि ऑलमोस्ट आप इसको बोल सकते हैं 70-80% तक की जो विंड होती है उसको कम किया हुआ है। तो जिससे जब भी मेरी जो आवाज़ है राइडिंग के टाइम पर वो बहुत हद तक अभी सही हो चुकी है, अभी बहुत अच्छी आ रही है। तो ये जो विंड नॉइस है, अगर आपको ये विजुअल आपको हो रहा हो, अगर आपको ये दिख रहा हो यहाँ पे, तो ये बेसिकली विंड फर होता है। ये डेड कैट के नाम से भी ऑनलाइन मिलता है और ये विंड फर के नाम से, और इसको कोई कोई विंड स्क्रीन भी बोलता है। तो जनरली इसको मतलब यूज़ करते हैं वाइल राइडिंग, या फिर अगर आप व्लॉगिंग बनाते हैं, अगर आप कभी आप अगर आउटडोर में अगर आप इसको शूटिंग नहीं करते हैं, आउटडोर में अगर आप वीडियो बना रहे हैं तो आप इसका आप अगर यूज़ करेंगे माइक के ऊपर तो ये बहुत हद तक आपकी जो है वॉइस को अच्छा देगा, और जिसमें जो बाहर की जो आवाज़ है, सराउंडिंग की जो नॉइस है उसको ही कम करेगा। तो ये मैंने अभी पॉलीथीन से बाहर निकाल दिया है। कुछ ये इस तरीके का दिखता है, और एक इसमें ये होल होता है, अगर आपको ये दिख रहा हो, ये आई थिंक कैमरे में कैप्चर ही कर पा रहा हो, एक इसमें ये होल दिया हुआ है। तो ये होल के थ्रू क्या होगा कि आपका जो माइक है, जो लेवलर वाला जो एक जो कॉलर जो माइक होता है, फिर जो छोटा जो माइक होता है, ये उसके लिए है। आप इसको उस माइक पर ऐसे लगा देंगे और लगाने के बाद आप कहीं पे भी इसको अपने हेलमेट में इसको प्लेस कर सकते हैं। इसका इफ़ेक्ट आपको खुद ही आपको पता चल जाएगा कि कितना बहुत अच्छा इसका इफ़ेक्ट है। अभी मैं इसको रिसेंटली 2-3 बार मैंने इसको यूज़ किया हुआ है। जब अभी इसका मैं यूज़ कर रहा हूँ और इसका जो रिस्पॉन्स है मुझे बहुत अच्छा मिला है। क्योंकि इससे पहले क्या हो रहा था कि जब भी मैं अपनी बाइक में जो माइक में यूज़ कर रहा था वो बेसिकली मोनो का माइक है, जो आई थिंक 400-450 रुपये का मैंने ऑनलाइन ख़रीदा हुआ था। उसके साथ भी एक ऐसे विंड मफ आता है, लेकिन उसमें ये फ़र वाला नहीं होता है। इसमें ये जो फ़र जो दिए हुए हैं उसमें वो फ़र वाला नहीं है, वो डायरेक्टली ओनली फॉर्म रहता है जो कि उस पर लगा रहता है। बट फॉर्म क्या करता है कि विंड को रोकता है, बट बहुत हद तक विंड को नहीं रोक पाता है। और ये जो फ़र है इसका बेसिकली क्या काम है, जब हवा इस पर लगती है तो इसमें जो फ़र जो दिए हुए हैं ये डायरेक्टली माइक को अंदर हिट नहीं करने देती है, और ये जो इसमें जो रुए रुए टाइप के हैं उससे हवा स्प्रेड हो जाती है, उससे हवा फैल जाती है। तो अंदर माइक के अंदर कम से कम हवा इनकी जो जाती है, और ताकि आपकी जो आवाज़ है वो क्रिस्प एंड क्लियर हो जाती है। तो इसका मैंने यूज़ किया हुआ है, और अभी मैं आपको अपने माइक का जो मैंने सेटअप अपने हेलमेट में लगाया हुआ है और इसको भी मैंने लगाया हुआ, वो मैं आपको मैं दिखाता हूँ मैंने किस तरीके से अभी इसको मैंने यूज़ किया हुआ है। तो बिना देरी करे हुए चलते हैं हेलमेट पर। आप ये देख सकते हैं अभी इसमें मैंने एक्शन प्रो का ये अपना माउंट मैंने लगाया हुआ है, जो बेसिकली मोबाइल माउंट है। क्योंकि गोप्रो अभी एक्शन के मेरे पास नहीं है, तो मैं मोबाइल से ही अभी नॉर्मल वीडियो बना रहा हूँ। तो इसको मैं इस यहाँ पे मोबाइल को मैं इनकी फ़िट कर देता हूँ, और ये एक यहाँ पे जो रबड़ जो दी हुई है ये बेसिकली मोबाइल को और ज़्यादा स्टिक इनकी कर देती है। तो आप इससे भी क्या कर सकते हैं, जैसे आप इसको चढ़ाएंगे तो मोबाइल आपका जो है और ज़्यादा सिक्योर हो जाएगा, सेफ़ हो जाएगा, गिरने का आपको डर नहीं रहेगा। ये आप यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे मैंने आपको दिख रहा होगा टेप वगैरह लगाई हुई है। क्योंकि टेप मैंने इसलिए लगाई है, ये जो एक्शन प्रो का जो माउंट है, ये जो चिन माउंट है, ये बेसिकली चिपकाने वाला है। इसके अंदर 3M का टेप लगा हुआ है और इसको मैंने चिपका दिया है। और ऊपर से मैंने ये टेप मैंने थोड़ा सा सेफली इसको सिक्योर करने के लिए थोड़ा मैंने इसमें मैंने टेप लगा दी, ताकि ये मोबाइल को ज़्यादा मतलब, क्योंकि मोबाइल क्या होता है, मोबाइल थोड़ा सा ज़्यादा वाइड होता है, तो हवा उस पर जब ज़्यादा लगती है तो हो सकता है कि वो ऐसे शेक करे और ये कहीं निकल जाए। इसलिए मैंने थोड़ा सा सिक्योर करने के लिए यहाँ पे और एक एक्स्ट्रा बाहर से मैंने टेप लगा दी है। बट अभी तक ये निकला नहीं है। होपफुली ये बहुत अच्छा अभी तक तो काम कर रहा है, और आगे भी करता रहेगा। क्योंकि मैंने बहुत सारे ऑनलाइन इसके मैंने रिव्यू मैंने देखे हैं, बहुत अच्छे इसके रिव्यू हैं। अभी मैं इसको ऑलमोस्ट 2 महीने से यूज़ कर रहा हूँ। एक भी बार मोबाइल मेरा गिरा नहीं है, बट मैंने बहुत बार बोला है कि मेरा मोबाइल शायद हो सकता है गिर जाए, क्योंकि ये मुझे कभी कभी थोड़ा सेफ़ नहीं लगता, डर लगता है इसमें, बट ये कभी निकलता नहीं है। ये अच्छा है। और इसके अलावा जो मैं माइक की जो मैं बात कर रहा हूँ, आप यहाँ पे अगर देख सकते हैं, आपको अगर दिख रहा होगा, अगर ये कैप्चर अगर हो रहा होगा यहाँ पे, आप ये देखेंगे यहाँ पे ये जो मैंने अभी विंड फर जो मैंने आपको दिखाया हुआ है, इसको मैंने यहाँ पे मैंने पूरा पेस्ट किया हुआ है।
और उस विंड फर के ऊपर एक मैंने फॉर्म, जैसे आपने कभी देखा होगा कपड़े अगर आप खरीदते हैं तो उस कपड़े के अंदर एक फॉर्म टाइप का लगा रहता है, तो वो मैंने निकाल के उसके ऊपर एक मैंने ये फॉर्म मैंने स्टिक मैंने कर दिया। देखो आपको ये वाइट कलर का आपको ये दिख रहा होगा। तो ये सारी वही वाली फॉर्म है जो कपड़े के साथ में जो आती है, जो शर्ट के अंदर ऐसे लगी रहती है, जो वही मैंने यहाँ पे मैंने लगा दिए। इससे जो हवा है वो अंदर तो आती है, बट मेरे माइक में वो बहुत ज़्यादा कैप्चर नहीं होती, क्योंकि वो कहीं ना कहीं इसको रोक लेती है। और चारों तरफ से मैंने इसमें सारा टेप मैंने लगाया हुआ है। तो टेप लगाने से क्या हुआ कि जो हवा है वो और ज़्यादा रुक गई है अभी, तो अभी अंदर हवा नहीं जा रही है। दूसरी चीज़, हवा को बहुत ज़्यादा रोकने का काम ये जो चीक जो पैड्स हैं, आप यहाँ पे जो इसमें जो देख रहे होंगे, ये जो चीक पैड्स हैं इनका भी बहुत बड़ा मेजर रोल है। इसके अलावा एक ये जो चिन गार्ड जो दिया हुआ है इसका भी सबसे ज़्यादा मेजर रोल है। मैं कहता हूँ मतलब मेरे हिसाब से 90% तो इसका ही रोल है पूरा, इनकी जो हवा को अंदर रोकना। उसके बाद ये आता है चीक पैड, क्योंकि चीक पैड क्या होता है, जब भी आप हेलमेट को पहनते हैं तो ये आपके गालों पे ऐसे सिनक हो जाते हैं, जिससे क्या होता है कि अंदर हवा का जो सर्कुलेशन है वो बहुत कम से कम हो जाता है। बट उसका एक थोड़ा सा ड्रॉबैक ये भी है कि आपके अंदर गर्मी बहुत ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि हवा बिल्कुल भी लगती नहीं है। तो गर्मी होने से क्या होता है कि आपको थोड़ा सा स्वेटिंग ज़्यादा होगी, बट अगर आपको ब्लॉग बनाना है तो ये थोड़ा सा करना पड़ेगा। इसके बाद मैं बात करता हूँ माइक की। अभी ये जो माइक है, जो मोवानो का माइक है, आप इसमें देखेंगे इसमें जो TRRS वाला इनकी स्लॉट जो दिया हुआ है, जिसमें इनकी 3.5 mm का जैक है, क्योंकि ये मेरे मोबाइल में फिट हो जाता है। जो मैं अभी मोबाइल यूज़ कर रहा हूँ ये OnePlus का, ये उसमें डायरेक्टली उसमें लग जाता है। इसके लिए कोई भी कनेक्टर की कोई भी रिक्वायरमेंट आपको नहीं पड़ती है, डायरेक्ट इसको लगाओ और आप अपना कैमरा ऑन करो, यू आर गुड टू गो। तो ये बहुत अच्छा है। और इसकी मैंने सारी जो वायरिंग वगैरह है ये सारी इसकी पैडिंग निकल जाती है। जो स्टड्स का इनकी हेलमेट है, अभी नया आया हुआ है स्टड हीलियोस करके, तो इसकी सारी पैडिंग इसकी रिमूवेबल है, आपको कुछ नहीं करना है, सारी पैडिंग बाहर निकालनी है। और ये जो माइक का जो वायर है ये पूरे में आपको अंदर आपको बिछा देना है। जब मैंने भी अपना पूरा ऐसे मैंने बिछा कर रखा हुआ है और सब जगह इसको टेपिंग कर दी है कि ताकि ये जो इसका वायर है वो बाहर ना निकले। तो इससे क्या होता है कि जब भी आप कभी ये गलती से खिंचता है कुछ होता है तो बाहर के साइड नहीं आएगा, तो ये थोड़ा सा स्टिक रहता है, फिक्स रहता है। इसके अलावा मैंने आपको माइक का जो मैंने आपको सेटअप दिखाया हुआ है वो सारा हेलमेट के अंदर ही पूरा फिक्स है, आपको बाहर से आपको कुछ आपको नहीं करना। और यहाँ पे मैंने माइक अपना लगाया हुआ है। यहाँ पे माइक लगाने का क्या रीज़न है, क्योंकि अगर आप यहाँ पे देखें, जब भी आप हेलमेट पहनते हैं, अभी तो हेलमेट ऐसे है, जब आप हेलमेट पहनते हैं तो हल्का सा हेलमेट ऐसे हो जाता है, ये इसकी सीधी इसकी सारी इसकी पोजीशन होती है, और यहाँ पर ये मोबाइल ऐसे फिक्स हो जाता है। तो मोबाइल सीधा रहता है, क्योंकि अभी आपको दिख रहा होगा ये थोड़ा ऐसे है, मतलब ऊपर के साइड पे टिल्ट है, बट ये टिल्ट नहीं है, ये है बेसिकली सीधा ही। लेकिन क्योंकि जब ये मोबाइल लगता है तो, और आप जब इसको पहनोगे तो ये हेलमेट ऐसे रहेगा, तो आपकी जो वीडियो है वो बिल्कुल आपकी प्रॉपर ही आपकी पूरी बनेगी। अगर ये मैं इसको ज़्यादा नीचे कर दूंगा तो फिर क्या होगा कि मेरी जो बाइक का वो केवल हैंडल या फिर टंकी पूरा केवल दिखेगा, रोड कुछ नहीं दिखेगा। इसलिए इसको मैंने किया हुआ है, मोबाइल सीधा आता है और हेलमेट ऐसे हो जाता है। अभी दूसरी बात करते हैं विंड की। अब इसमें विंड में क्या हो रहा है कि जैसे सपोज जब भी आप हेलमेट पहनते हैं तो सबसे ज़्यादा विंड जो जाता है वो नीचे से ही जाता है। तो जिन हेलमेट्स में चीक पैड नहीं होता है उनमें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आता है। इसमें ये सॉरी इनकी चिन पैड नहीं होता है, इसमें यहाँ पे ये जो चिन पैड जो दिया हुआ है इससे कहीं ना कहीं आपकी 50, 60, 70% की जो आपकी जो विंड है वो डायरेक्टली रोक लेता है। क्योंकि क्या होता है कि जब भी विंड आती है तो ये ऐसे पीछे से ऐसे करके निकल जाती है। तो ये बहुत अच्छा है। आप जब भी हेलमेट खरीदें आपको उसमें ये देखना है कि इसमें ये चिन पैड होना चाहिए। अगर नहीं है तो फिर आपको ये कोई ना कुछ जुगाड़ करके आपको यहाँ पे कुछ लगाना पड़ेगा ताकि हवा अंदर ना जाए। और अगर यहाँ पे ये जो चीक पैड्स जो यहाँ पे जो दिए हुए ये थोड़े से आगे के साइड होने चाहिए, क्योंकि जब भी आपके गाल पर पूरा ऐसे फिक्स हो सके। तो ये सारा सेटअप है जो कि कम से कम विंड की नॉइज़ को, जो हेलमेट के अंदर जो आवाज़ है वो अच्छी आएगी और विंड को ये रोकेगी। तो ये सारा सेटअप मैंने अपना बनाया हुआ है। मेरा ये अपना इनकी बनाया हुआ सेटअप जो मैं अभी यूज़ कर रहा हूँ, इसको मैं डेली अभी मैं थोड़ा टेस्टिंग भी ले रहा हूँ, क्योंकि थोड़ा बहुत मेरे में भी अभी इश्यूज़ हैं। मैं उसको बहुत जल्दी इसको मैं रेक्टिफाई करूँगा जैसे ही मेरे को कुछ नया मिलता है, और वो मैं आपके साथ में साझा करूँगा। तो आई होप आपको इस वीडियो को देख के थोड़ा बहुत आपको नॉलेज मिला होगा कि माइक को कैसे हम सिक्योर कर सकते हैं और कम से कम थोड़ा सा इसमें आवाज़ को और अच्छी कैसे बना सकते हैं विंड मफ का यूज़ करके। आप ये ऑनलाइन ख़रीद सकते हैं। मैंने ऑनलाइन अमेज़ॉन से इनकी जो विंड मफ है ये मैंने ख़रीदा हुआ है। ये आई थिंक 300-400 रुपये का शायद आपको मिल जाएगा। आप इसका यूज़ करके आपको बहुत हद तक आपकी जो वॉइस है वो आपकी क्लियर हो जाएगी। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगाओ, इन्फॉर्मेटिव लगाओ, तो आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। टिल देन टेक केयर, बाय बाय।